सोते वक्त खर्राटों की समस्या हर किसी को परेशान करती है। खर्राटों को अक्सर गहरी नींद से जोड़कर देखा जाता है, जबकि ज्यादातर लोगों में शारीरिक समस्याओं या गलत आदतों के कारण खर्राटे आते हैं। अधिकतर लोग खर्राटे को एक साधारण प्रक्रिया समझकर टालते हैं, पर खर्राटे स्लीपिंग डिसऑर्डर का भी हिस्सा हो सकते हैं। इसलिए खर्राटों से बचने के उपाय करने चाहिए। अगर आप अपने खर्राटों को रोकना चाहते हैं और इसके लिए आपने कई तरह के असफल प्रयास भी कर चुके हैं, तो आप तकनीक की ओर कदम बढ़ाइए। टेक्नोलॉजी हमारी जिंदगी के लगभग हर पहलू से जुड़ता जा रहा है और आने वाला वक्त हमें इसके और भी करीब ले जाएगा। लगभग 50% लोगों को सोते वक्त खर्राटों की बीमारी है और अब इसे छुटकारा दिलाने के लिए खास टेक्नोलॉजी आई है। नींद का अच्छी सेहत से सीधा वास्ता है और रात को अच्छी नींद आए तो सेहत पर असर डालती है। अब आपकी नींद को ट्रैक करने, खर्राटों से निजात दिलाने के लिए एक खास स्मार्ट बेड डिजाइन किया गया है। एक मैट्रेस मैन्युफैक्चरर ने खास बेड डिजाइन किया है जिसमें ढेरों सेंसर दिए गए हैं। टेम्पर सीली इंटरनेशनल नाम की कंपनी ने खास बेड तैयार किया है। टेम्पर एर्गो स्मार्ट बेस्ड कलेक्शन नाम के इस बेड में स्लीप ट्रैकर टेक्नोलॉजी दी गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बेड में मैट्रेस के नीचे ही कई सेंसर्स दिए गए हैं। खास बात यह है कि बेड खर्राटों का पता लगाने के लिए माइक्रोफोन जैसे सेंसर का इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि इसके लिए इसमें मोशन डिटेक्शन दिया गया है। ये मोशन डिटेक्शन हार्ट रेट के अलावा सांस लेने के पैटर्न को भी मॉनिटर करता है। इससे ट्रैकर को समझ में आता है कि आप खर्राटे ले रहे हैं और कम ऑक्सीजन आपके फेफड़े में जा रही है। स्मार्ट बेड खर्राटे लेने की स्थिति में अपने आप यूजर की पोजीशन बदल देते हैं, जिससे वो आराम से सो पाएं। बेड को जैसे ही समझ आता है कि आप खर्राटे ले रहे हैं, ये सोने वाले का सिर शरीर से करीब 11 से 13 डिग्री ऊपर उठा देता है। ऐसे में वह आसानी से सांस ले पाता है और बेहतर एयर फ्लो के चलते खर्राटे रुक जाते हैं। शरीर का ऊपरी हिस्सा ऊपर उठाना खर्राटे रोकने का पुराना तरीका है और लोग अक्सर तकिया लगाकर ऐसा करते हैं। बात करें स्मार्ट बेड की, तो इसमें सिर ऊंचा करने का सिस्टम ऑटोमेटिक है और इसके लिए किसी की जरूरत नहीं होती। बेड की कीमत $2199 यानी तकरीबन 1.5 लाख रुपए है। स्मार्ट बेड में खर्राटे रोकने के अलावा कई बेहतरीन फीचर्स भी दिए गए हैं। ये कमरे का तापमान और नमी को भी ट्रैक करता है। इस तरह सारा डाटा कलेक्ट करने के बाद ये बेड एक एआई की मदद लेता है। ये एआई एक ऐप की मदद से यूजर को पूरी स्लीप रिपोर्ट देता है और नींद को बेहतर बनाने के लिए खास टिप्स भी देता है। ये ऐप पर बताता है कि आपकी नींद कैसी रही और किस तरह आप इसे बेहतर बना सकते हैं। इसमें गूगल होम और अमेजन एलेक्सा का सपोर्ट भी दिया गया है। इस तरह इसे वॉइस कमांड्स भी दिए जा सकते हैं। अमर उजाला.com